सो हाय एवरीवन, आप सबका फिर से एक नए वीडियो में स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बनाने वाला हूँ एक सुपर फैन यानी सुपर टेबल फैन। तो इसे कैसे बनाएं, मैं उसकी पूरी डिटेल्स इस वीडियो में बताया है। तो फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करता हूँ ये वीडियो।
दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो हमारी SKT टेक्नोलॉजी लैब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, और आपको ये वीडियो भी अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर भी देना। तो दोस्तों ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। मैं मिलती हूँ अगले ऐसे एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।